इत्तेहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। आप सभी हजरात का मदीना रिलीफ फाउंडेशन के जानिब से ताहे दिल से इस्तकबाल किया जाता है। यू ऑल आर मोस्ट वेलकम। On behalf of Medina Relief Foundation, हमारा रब हमसे ये पूछेगा कि उस वक्त तुमने इसके लिए क्या किया? हमारे से सवाल होगा, हमारे से पूछा जाएगा कि ऐसे हाल के अंदर तुमने क्या किया सारे इंसानों को बचाने के लिए। हम नहीं बता सकते, लेकिन हमारी कोशिशें, हमारी मेहनतें, हमारा फिक्र, हमारी प्लानिंग, कोई हालात, कोई तकलीफें अगर आए तो हम सब इसी तरह जो है मिलजुल कर जो है सारी इंसानियत, सारी ह्यूमैनिटी की खिदमत करने की इंशाल्लाह कोशिश करेंगे। आखिर में आप सब से ये गुजारिश है कि इस कोविड सेंटर को चलाने में अगर हमसे कोई गलती कोताही अगर हो रही है तो आप हम सबको जो है इसको सुधारने के सजेशंस जरूर दें। और एंड थैंक यू एवरीवन फॉर गिविंग योर एस्टीम प्रेजेंस हियर। सदा को बात है। गुड आफ्टरनून एवरीबॉडी, एल्लरिगू नन्न नमस्कार। ನಾನು ಬೆಳಗಾಂ ಜಿಲ್ಲಾಧಿಕಾರಿಯಾಗಿ ಕೆಲಸ ತಗೊಂಡಾಗ ಮದೀನಾ ಗ್ರೂಪ್ ಫೌಂಡೇಶನ್ ಅವರು ಎಲ್ಲರೂ ಬಂದು ನನಗೆ ಭೇಟಿಯಾಗಿದ್ದರು. ಅದಕ್ಕಿಂತ ಮುಂಚೆ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಅಧಿಕಾರಿಗಳು ಕೂಡ ಏನು ಈ ಗ್ರೂಪ್ ಫೌಂಡೇಶನ್ ಬಗ್ಗೆ ಮತ್ತು ಎನ್ ಜಿ ಓದ ಬಗ್ಗೆ ಬಹಳಷ್ಟು ಹೇಳಿದರು. ಬಟ್ ಏನಾಗಿತ್ತು, ಕಳೆದ ವರ್ಷ ಏನು ನೆರೆ ಹೊಳೆ ಆಗಿತ್ತು, ಆ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಮದೀನಾ ಫೌಂಡೇಶನ್ ಬಹಳಷ್ಟು ಜನರಿಗೆ ಸಹಾಯ ಮಾಡಿದೆ, ಬಹಳಷ್ಟು ಜನರಿಗೆ ಎಲ್ಲ ತರಹದ ಗೂಡ್ಸ್ಗಳನ್ನು, ಆಹಾರ ಪದಾರ್ಥಗಳನ್ನು ಒದಗಿಸಿದೆ. ಜಿಲ್ಲಾಡಳಿತದೊಂದಿಗೆ ತಾವೆಲ್ಲ ಬಹಳಷ್ಟು ಸಹಕಾರಿಯಾಗಿ ಕೆಲಸವನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದೀರಿ. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ನಾನು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಬಹಳ ಕೃತಜ್ಞತೆಯಿಂದ ಅಭಿನಂದಿಸುತ್ತೇನೆ. ಮದೀನಾ ಫೌಂಡೇಶನ್ ಮಿಸ್ಟರ್ ಜಹೀರ್ ಭಾಯಿ ಈ ಹ್ಯಾಡ್ ಕಮ್ ಟು ಮೈ ಆಫೀಸ್. ನಾವು ಒಂದು ಕೋವಿಡ್ ಕೇರ್ ಸೆಂಟರ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ, ನಾವು ನಮಗೆ ಪರ್ಮಿಷನ್ ಕೊಡಿ ಅಂತ. ನಾನು ತಕ್ಷಣ ಹೇಳಿದೆ, ಯಾರೇ ಮುಂದೆ ಬಂದರು ಇಂಥ ಒಂದು ಸೇವೆ ವಿ ಆಲ್ ಸಪೋರ್ಟ್ ದೆಮ್. ಅದಕ್ಕೆ ತಕ್ಷಣ ನಮ್ಮ ಡಿ ಎಚ್ ಓ ಮಂಗಳವಾರ ಕಳಿಸ್ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀವಿ, ಅದರ ಪ್ರಕಾರ ಅವರು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ಎಲ್ಲ ನೋಡಿದ್ದಾರೆ, ಅದರ ಪ್ರಕಾರ ಅವರಿಗೆ ನಾವು ಪರ್ಮಿಷನ್ ಅನ್ನ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೇವೆ. ಇದೊಂದು ಒಳ್ಳೆಯ ಕೆಲಸ, ವಿ ಆರ್ ಡೂಯಿಂಗ್ ಅನಿಮಲ್ ಸರ್ವಿಸ್, ಬಹಳ ಒಳ್ಳೆಯ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ರಿ. ಎಲ್ಲ ಜನಾಂಗದವ್ರಿಗೂ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೆ ಹೇಳಿದ್ರು, ನಾವು ಎಲ್ಲ ಜನಾಂಗದವ್ರು ಯಾರೇ ಬಂದರೂ ಕೂಡ ನಾವು ಈ ಒಂದು ಟ್ರೀಟ್ಮೆಂಟ್ ಅನ್ನ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ಗ್ರೇಟ್ ವರ್ಕ್ ವಿ ಆರ್ ಡೂಯಿಂಗ್. ಅಂಡ್ ಅವರ ಎಕ್ಸ್ ಎಮ್ ಎಲ್ ಎ ರಾಜ್ಯ ನಮ್ಮ ಪ್ರತಿನಿಧಿಯವರು ಗೋಸೇತವರು, ಅವರು ಕೂಡ ಅವ್ರ ಫೌಂಡೇಶನ್ ಮೂಲಕ ನಮ್ಮ ಪತ್ರಿಕೆಗಳಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಓದಿದೆ, ಆಕ್ಸಿಜನ್ ಸಿಲಿಂಡರ್ಗಳನ್ನ ಕೊಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. They are also doing a great job. And Sava Sauskaradali Kula, Anjuman Sauskaradali Kula, Varashtu Jilagadali Kula, Sheepun, Varashtu Samayuki Kelsagana, Tavela Martai. You know, Yellaku Valede, Yakadre, New Adara, NGOs, Gurupu, Yiri Yadata, Samayuki Kelsagana Martai, Nama Jilagadali Kula, Page Vachidrita, Nam Kelsano Kula, Adara. ಆಸ್ಪತ್ರೆಯಾಗಿ ಕನ್ವರ್ಟ್ ಆಗಿದೆ ಶಾಲೆ ಅನ್ನೋದು. ಇವತ್ತು ಆಸ್ಪತ್ರೆಯಾಗಿ ಮಾಡಿದ ಸಂಘಟನೆ ಎಲ್ಲ ಸದಸ್ಯರು ತಮ್ಮ ಸ್ಪೇಸ್ ಅನ್ನ ತೋರಿಸಿದ್ದಾರೆ, ಕೆಲಸಗಳನ್ನು ಉತ್ತಮ ರೀತಿಯಾಗಿ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಇವತ್ತು ಇದನ್ನ ರಿಸಲ್ಟ್ ಯಶಸ್ಸು ಮುಂದೆನೇ ಇದೆ. ಬರೋ ದಿನಮಾನಗಳಲ್ಲಿ ಜಿಲ್ಲಾಧಿಕಾರಿಗಳಿಗೆ ಎಲ್ಲ ಪೇಷಂಟ್ಗಳು ಒಳ್ಳೆಯ ರೀತಿಯಾದ ಕೇರ್ ಆಗಿ ರಿಕವರಿ ಆಗಲಿ ಅಂತ ಹಾರೈಸಿ ನನ್ನ ನಾಲ್ಕು ಮಾತು ಮುಗಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಆಲ್ ದ ಬೆಸ್ಟ್ ಫಾರ್ ಅವರ್ ಕಾಲೇಜ್. कल आए थे मेरे पास जाहिर इमरान भाई और संदीप साहब भी आए, बड़ा अच्छा लगा कि मदनी स्कूल वालों ने ये जगह दी बड़ा दिल करके। ये भी फिक्र जताएंगे कि अब स्कूल शुरू होगी तो फिर आगे क्या होगा,
स्कूल शुरू हो गए तो फिर बच्चों को बस में बिठा के कहीं दूसरी स्कूल में पढ़ा के लाएंगे, आप फिक्र मत कीजिए, आप चालू रखिए। अल्लाह जिसे जो काम देना चाहता है बेशक लेता ही है, और आप सबका बहुत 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 शुक्रिया कि आपने ये सोचा, आप ये खिदमत के लिए आगे आए और अल्लाह आपका काम आसान करे। कहने की बात यह है कि हम आपस में तो दिन में 5 बार, हफ्ते में 1 बार ज्यादा तादाद में मिलते ही हैं। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि सबसे पहले आप अपना ध्यान रखिए, क्योंकि हम सबको आपकी जरूरत है, आप जैसों की जरूरत है। मास्क नहीं पहनना कुछ लोगों को ऐसे लगता है, जो बड़े बड़े रहते हैं स्क्रीन चढ़ा के करते हैं बस दिखाने, ऐसे लगता है, ऐसा कुछ नहीं है, उसमें शर्माई के बाद आप अपनी खुद की, अपने घर वालों की, अपने अड़ोस पड़ोस वालों की हिफाजत का उपयोग बराबर है। एक इंसान जब घर का बीमार होता है तो उसके पीछे ना सिर्फ उसका घर लेकिन पूरा मोहल्ला परेशान है। सबको आगाह करने की कोशिश कीजिए कि थोड़ी सी भी अगर लगे कि अपने को तकलीफ है तो इमीडिएटली आपके पास आए या डॉक्टर पास जाए, पूछताछ करें, उसमें आग में निकालने की कोशिश ना करें, क्योंकि फिर आगे चल के जो प्रॉब्लम्स है सेकंड स्टेज या थर्ड स्टेज में ये ट्रीटमेंट देना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, बहुत मुश्किल हो जाता है। पर 2 दिन पहले बहुत ही बड़े हॉस्पिटल के बड़े डॉक्टर बता रहे थे कि जो इनिशियल ट्रीटमेंट जिसका हो जाता है उसका मॉर्टेलिटी रेट 2% या 1.5%, हॉस्पिटलाइज जो होम क्वारंटाइन के बाद में होता है उसका मोर्टेलिटी रेट 10% है, और जो वेंटिलेटर के हद तक जाता है उसका मोर्टेलिटी रेट 30-40% हो जाता है। मतलब 30-40 लोगों का सौ में कि बचना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो हम सबको ये समझाएं गलियों में, मोहल्लों में, प्रादेशिक साहब अपनी टीम को लेकर हर मोहल्ले में पहुँच रहे हैं, हर एरिया में पहुँच रहे हैं, समझाएंगे कि किसी को क्या करना है, कैसे रहना है, तकलीफ हुई तो क्या करना है और क्या नहीं करना है। ये आपका इनिशियल इंस्ट्रक्शन है। आप जो तुरंत आगे का ट्रीटमेंट देंगे वो फर्स्ट एड है, और फर्स्ट एड हम जानते हैं कि हमेशा जान बचाता है, ये इमीडिएट जो रिस्पॉन्स होता है, फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स जो कहते हैं ये आप फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स हैं। और काफी कुछ चीजों की जरूरत भी बताई बच्चों ने, ये मदीना फाउंडेशन जब फ्लड के वक्त पे काम किया है, जब आप आज जो काम कर रहा है, आप यकीन मानिए कि सारे के सारे शहर के लोग आपके साथ में। और स्टार्ट किया गया जो मंजूला चाहता है मदीना फाउंडेशन, वहां से स्टार्ट होके इतना अच्छा काम होने लगा कि पूरे जिले में काम हो गया। और एक अच्छी बात है कि गजा में जितने भी एनजीओ है, चाहे अंजोन इकाम हो, मदीना रिंग फाउंडेशन हो, अधिकरा हो, शिफा हो, और काफी फाउंडेशन जो काम कर रहे हैं वो एक दूसरे के कोऑर्डिनेशन में काम कर रहे हैं, और हमेशा ऐसे ही हम सब मिलकर काम करते रहेंगे। और जब मिल के काम करते हैं तो हर एक साल तक हम पहुंच सकते हैं, और हर एक इदारे में यही काम हुआ है कि हम खिदमत करें। इसमें किसी की शोहरत हो, किसी की बाबा हो, यही देखना है कि हम अपने आखिरियत के लिए हम काम कर रहे हैं और काम करते रहेंगे। कोई इदारे वाले ने ये नहीं देखा कि एक किस धर्म का है, कौन से मजहब का है, कौन सी जाति का है, कौन सी भाषा बोलता है, जो भी आए, चाहे रिलीफ के टाइम पे हो, रिलीफ किए, लॉकडाउन के टाइम पे एक तरह ने, अंजुमन ने, मदीना ने, और काफी फाउंडेशन है, कहा भी ये नहीं आए कि कौन से मजहब का नहीं देखा नहीं है, और ऐसे वक्त पे देखना ही नहीं चाहिए। सर ये तो अंजुमन 60%
60% जो सिलेंडर ऑक्सीजन के रिसीव होते बाहर जा रहे हैं वो गैर कौन ले जा रहे हैं मदीना कंडीशन मौजूद हमारे सुबह जमा करे मेरे को करें सो पहला तो मैं तय दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ दो मुसलमान फोन भी हल दे वो आए तो इलाज कर रहे हैं ये दवा खाना को नहीं और हमारे डॉक्टर आपको देख तो कह सो बहुत उनका शुक्रिया अदा करना क्योंकि तो उनको खर्चे पैसे देते रहे तो भी हमारे डॉक्टर आपको फ्री आपको चेक कर तो कर रहे तो उनके वास्ते कहता भी बोले तो कम है ऐसा ये बेलगाम वाले को ये किस्ती पहला करना था आप थोड़ा कम हो रहा है और ज़्यादा भी हो रहा है अरे इंशाल्लाह ये वेसो भी बहुत अच्छा है बेलगाम ये बड़े बड़े डॉक्टर पास जाते हैं गरीब पास पैसा नहीं रहता उन्होंने 7 लाख 8 लाख 9 लाख 11 लाख तक भी बिल ले रहे अब ये तुम्हें बहुत अच्छा करें और पूरा बूटी देख कर तुम बोले बहुत बहुत तुम्हारा 2000 रखें ये 2000 क्या कमी है 40,000 लिए तो भी पेशेंट को नहीं मिल रहा आज ये बहुत बेलगाम वाले का बहुत शुक्रिया अदा करते हैं ऐसा चला आप खिदमत लेने का मौका दिए खिदमत करो सुबह एक हो को खिदमत करे का तो ये दवाखाना बीजापुर में भी हमें बनाई कोविड सेंटर 50 बेड का विद 40 ऑक्सीजन बेड शुरू किया है डेढ़ महीने से और करीबन 200 पेशेंट कोविड पेशेंट का इलाज हुआ है अब तक डिस्चार्ज हो गए हैं तो इसी बुनियाद को लेकर बेलगाम की एक टीम हमारे पास आई थी और हम लोगों ने जो भी हमारी मदद है और जो भी इंस्ट्रक्शंस है वो दिए उसकी बुनियाद पर आज खुशी हो रही है कि आज ये मदनी स्कूल को कन्वर्ट करके एक कोविड सेंटर बनाया गया है अल्लाह ताला इसमें खैर डाले और जो भी पेशेंट यहाँ पे आए उसको शिकायत करें ये हमारी दुआ है और जो भी मदद होगी फ़ोन के ज़रिए से हम फिजिशियंस अलमीन मेडिकल कॉलेज के इनकी मदद करने के लिए तैयार हैं इंशाल्लाह मैं पहले तो बेलगाम के सारे हिंदू मुसलमान भाइयों को मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ ऐसी सिचुएशन में यहाँ पे मदनी जो फाउंडेशन है एक बड़ा कदम उठाते हुए अपने आप में एक जिंदा दिली का सबूत पेश करते हुए ये कोविड सेंटर जो इन्होंने यहाँ पर खोला है मैं बीजापुर से हमारी जो टीम आई है शकील सुतार साहब है मैं हूँ अलहाज हमीद मुशीफ साहब है और हमारे अबरार दफेदार साहब है इन सब की जानिब से मैं तहे दिल से मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ यहाँ पे जो कोविड सेंटर जो खुला हुआ है बेलगाम में यहाँ पे 2000 रुपए में जो इलाज किया जा रहा है ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है और ये मदनी फाउंडेशन के जो जिम्मेदार हैं जिम्मेदार उन्हीं को कहा जाता है कि जो जिम्मेदारी की दवा पीते हैं पीने के बाद पूरी कौम की जिम्मेदारी लेते हैं जिम्मेदार उसी को कहा जाता है ये काबिले मुबारकबाद है और बेलगाम में इतना बड़ा स्टेप शायद ही दूसरे फाउंडेशन वाले किसी ने भी इस फाउंडेशन के ऐसे फाउंडेशन की पहल नहीं की है तो मैं यहाँ तमाम बेलगाम के अवाम से जो ये कहना चाहता हूँ कि जो कोई भी अगर इस बीमारी से इस वबा से मुलविस हैं तो बराए मेहरबानी आप अपने मकानों में ना बैठकर किसी किस्म की कोई डरने की बात नहीं है आप यहाँ आकर अपना इलाज बेहतरीन से बेहतरीन इलाज मुहैया कराया जाएगा आपको आज मदीना रिवर फाउंडेशन और शहर की तमाम जिम्मेदार जमातों की तरफ से मदनी स्कूल में कोविड सेंटर तैयार किया गया है यकीनन हमारे मेहमानों का इस मौके पर हम तमाम कौम के युवाओं से हमदर्दों से गुजारिश करना चाहते हैं कि अपनी ताकत अपना माल और अपनी दवाओं की सलाहियतें दैनिक बीमारों की मदद के लिए परेशान हालों की परेशानी दूर करने के लिए आगे आए यही मौके होते हैं जब इंसानों की मदद की ज़रूरत होती है अल्लाह ताला ऐसे मौक़ों पर हमको देखना चाहता है कि हमने कितनी इंसानियत है और हम इंसानों के लिए कितना काम करना चाहते हैं मदीना जाने से
ये इत्तला देना चाह रहा हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की फजल व करम से और तमाम शहर के एनजीओ के ताउन से आज मदीना कोविड केयर सेंटर बना। इस कोविड केयर सेंटर में इंशाल्लाह ट्रीटमेंट होगा वो माइक्रो और माइल्ड या कुछ तक मॉडरेट केसेस का हो सकता है। यहाँ पर हमने ये सोचा है कि 88 तक सैचुरेशन तक हम यहाँ पर पेशेंट्स को एडमिट कराएंगे। असल में मकसद हमारे कोविड केयर सेंटर का बनाने का मकसद ये है कि जो वबा पूरे आलम में फैली है उससे लोग परेशान हैं, लोग घबरे हुए हैं, डरे हुए हैं, लोग अपनी बीमारी को इजहार नहीं करना चाह रहे हैं और अजीब और गरीब जो है दहशत का माहौल है। उस माहौल से हम इंशाल्लाह ये कोशिश पूरी करेंगे कि लोगों को उस माहौल से निकालें। हमारी कोविड केयर सेंटर का मंशा ये है कि हम अर्ली डिटेक्शन और अर्ली ट्रीटमेंट करें, यानी जैसे ही उसके अंदर कोविड 19 की सिम्टम्स जाहिर होने लगे तो वो घर ना बैठे, घर बैठकर अपने वक्त को जाया ना करें, बल्कि मदीना रिलीफ फाउंडेशन की कोविड केयर सेंटर में एक अलग से ओपीडी का सेक्शन भी किया गया है जहां पर पेशेंट्स सुबह 10 बजे से लेकर दोपहर के 1 बजे तक और शाम को 4 बजे से लेकर शाम के 7 बजे तक आकर ओपीडी सेक्शन में जो है अपनी बीमारी को दिखाकर इलाज करवा सकते हैं।